दुल्हन के भाई हेम सिंह ने बताया कि शादी के लिए 2 महीने से तैयारियां चल रही थी। गुरुवार को बारात आने का इंतजार कर रहे थे। घर में चारों तरफ खुशी का माहौल था। हर कोई शादी के कामकाज में बिजी था। कोई महिलाएं गीत गा रही थी, बच्चे बारात के आने का इंतजार कर रहे थे। घर में बीते 3 दिन से लगातार शादी के जो कार्यक्रम है वो चल रहे थे और इसी दौरान ऐसा कुछ हो गया कि सारी जो खुशियां थी उस पर ब्रेक लग गया। और उसके बाद हम लोग जोधपुर के अस्पताल में पहुंचे, जहां पर घायलों का इलाज करवाया जा रहा है। कितने बजे घटना कैसे? लगभग 3:45 बजे मैं बाराती इंतज़ार में बैठा था। हैंग भाई सैन और मेहमान सब आए हुए थे। तो उस टाइम में जब कॉल किया कि भाई बारात रवाना हुई कि नहीं हुई, उस टाइम में पता चला कि कोई घटना हो चुकी है। कम से कम 250-300 मेहमान थे। हमारे 70 घर थे, 70 घरों के बीवी मतलब सब महिलाएं बच्चे वगैरह 300-400 लोग हम लोग इंतज़ार में बैठे थे। सारी तैयारियाँ हो चुकी थी। उसके बाद में एकदम अप्रिय घटना हो गई, तो फिर आनंद फान में शादी कैंसिल करनी पड़ी। उसके बाद में सवेरे सब हम लोग यहाँ आए। के अंदर चारों तरफ खुशियां थी और ऐसा बताया जाता है कि जब बारात कुछ ही देर बाद आने वाली थी तो उससे पहले 250 से 300 लोग जो परिवार और रिश्तेदार थे वो सब घर पर थे और बारात का इंतज़ार कर रहे थे। दुल्हन इंतज़ार करती रह गई बारात का और दूल्हे के घर पर ऐसा बताया जाता है कि 7 लोगों की मौत हो गई। जब काफ़ी समय बीत गया तो भाई ने बारात को लेकर फ़ोन किया, पूछा तो चारों तरफ रोने की आवाज़ आ रही थी। जी हाँ, ये जो शेरगढ़ के हादसे की कहानी है, जहाँ इसकी बारात है दूल्हे की, वो बाड़मेर ज़िले के अंदर आने वाली थी और इसके लिए ऐसा बताया जाता है कि दुल्हन के घर पर टेंट लगा था। घर का हर व्यक्ति शादी की तैयारियों में जुटा था। शादी के गीत है वो गाए जा रहे थे। अचानक ही बारात के बारे में पूछने के लिए फ़ोन किया तो बस रोने की आवाज़ ही, फिर पूरे घर में मायूसी छा गई। दुल्हन जहाँ खड़ी थी वहीं बैठ गई, एक अपनी मेहंदी को निहारती हुई और दूल्हे और उसके परिवार के ठीक होने की दुआ मांगती रही। शादी स्थगित कर दी गई और दुल्हन के भाई आनन फानन में ऐसा बताया जाता है कि जैसे ही उन्हें इस बात की सूचना मिली तो दुल्हन के परिवार के लोग भी जोधपुर पहुंच गए और जो इस पूरे हादसे के दौरान ऐसा बताया जाता है 50 से 60 लोग थे, घायल हो गए थे, उन्हें उनकी मदद के लिए पहुंच गए। दुल्हन के भाई ने बताया कि ये जो आप देखिए स्क्रीन पर, यही दुल्हन यहीं पर बारात आने वाली थी और पूरी तरीके से घर था वो पूरी तरीके से बारातियों के लिए तैयार हो गया था। और दुल्हन जो एक रस्म होती है, चाहे वो दूल्हा होता है, वो दूल्हा भी अपने बारात ले जाने के लिए जो तमाम जो रस्में होती है बारात जाने से पहले, वो पूरी रस्में थी वो अदा हो गई थी और उसके बाद बारात जाने की तैयारी थी। ऐसा बताया जाता है कि बाड़मेर के खोखसर जो गांव है ये वही घर है जहां पर जोधपुर के शेरगढ़ से बारात आने वाली थी। लेकिन ऐसा बताया जाता है कि सिलेंडर ब्लास्ट के बाद में खुशियां थी, उस पर ब्रेक लग गया और उसके बाद जो हादसा हुआ तब दुल्हन के परिवार को पता चला तो दुल्हन के परिवार के जो रिश्तेदार थे उनके ज़मीन पूरी नीचे से खिसक गई और हर कोई इस बात को लेकर चिंतित होने लगा कि आखिर ऐसा क्या कुछ हो गया कि बारात नहीं आ रही है। और जब दुल्हन के परिवार और उसके रिश्तेदारों को ये पता चला कि वहाँ पर गैस सिलेंडर लीकेज हो गया है और उसमें 50-60 लोग ऐसा बताया जाए 50-60 लोग घायल हो गए हैं, तो हर कोई यही दुआ करता नजर आया कि जल्दी से जल्दी स्वस्थ हो जाए। दुल्हन के भाई हेम सिंह ने बताया